सो गाइस, आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग oppo f17 pro। तो खोलते हैं इसको और देखते हैं कैसा है। ये देखो, ये निकला हमारा oppo f17 pro। चलो इसको रखते हैं अभी साइड में, देखते हैं अंदर क्या है। ये है हमारा एक केस, क्विक गाइड्स, इसको रखते हैं अभी साइड में। ये हमारी USB केबल, ये एडेप्स में मिलता है 30 वोल्ट का एक एडेप्टर। ये हमारा oppo f17 pro। चलो इसको खोलते हैं। वाओ, नाइस स्क्रीन। इसका कलर मुझे बेस्ट लगा, ब्लू। इसमें ब्लू है, पर्पल है, मैट फिनिश के साथ। नाइस स्क्रीन, एंड्रॉयड 10 है। इसका कैमरा टेस्टिंग करते हैं। ये वीडियो, फोटो, पोर्ट्रेट, मोर कैमरों से खचाखच